गौरी पूजन के लिए सखियों के साथ सीता पुष्प वाटिका में आई हैं। वहां उन्होंने उन दो राजकुमारों को देखा जिन्होंने अपनी रूप की मोहिनी से जनकपुर वासियों का मन अपने वश में कर लिया है। उधर सीता तथा उनकी सखियों के कंगनों, करधनी, पाजेब आदि की मधुर ध्वनि सुन श्री राम मंत्र मुग्ध हो गए। सीता के मुख रूपी चंद्रमा को देखने के लिए श्री राम की आंखें मानो चकोर बन गईं। अपलक उन्हें देखते रहे। कथा है कि प्रत्येक व्यक्ति की पलकों में निम का निवास होता है, जिनके कारण पलकें खुलती और बंद होती रहती हैं। निमि राजा जनक के पूर्वज थे। प्रस्तुत प्रसंग में भक्त कवि की कल्पना है कि निमि ने लड़की दामाद के मिलन प्रसंग को देखना उचित न जानकर श्री राम की पलकों से अपना निवास हटा लिया, जिससे उनकी पलकें खुली की खुली रह गईं। कंकन किंकिनी नूपुर धुनि सुनी कहत लखन सन राम हृदय गुनी मानहु मदन दुंदुभि दीन्ही मनसा विश्व विजय कह कीन्ही। अस कही फिरी चितय तेहि ओरा सिय मुख ससी भय नयन चकोरा भय बिलोचन चारु अचंचल मनहु सकुची निमि तजे दिगंचल देखि सिय शोभा सुख पावा हृदय सराहत वचनु न आवा जनु बिरंचि सब निज निपुनाई बिरचि विश्व कहाँ प्रगति दिखाई। सुंदरता कहूँ सुंदर करई छवि गृह दीप सिखा जनु बरई सब उपमा कवि रहे जुठारी केहि पट तरो विदेह कुमारी। ग्लूकॉन-डी थकान गॉन एनर्जी ऑन। विकेट उड़ा दे। आप चौके छक्के लगाओ। लो एनर्जी ने उड़ा दी विकेट। थक गए? ठंडा पी। सिय शोभाहिया बरनी प्रभु आपनी दशा विचारी बोले सुचि मन अनुज सन बचन समय अनुहारी। तात जनक तनया यह सोई धनुष यज्ञ जेहि कारण हुई पूजन गौरी सखी ले आई करत प्रकाशु फिरई फुलवाई। जासु बिलोकी अलौकिक शोभा सहज पुनीत मोर मनु क्षोभा
सो सब कारण जान विधाता, पर कहीं सुभद अंग सुनु भ्राता। रघुवंशिन कर सहज सुभाऊ, मनुकुपंथ पगु धरई न काऊ। मोहि अतिशय प्रतीति मन केरी, जेहि सपने हूँ पर नारी न हेरी। जिन्ह कैलहि न रिपुरन पीठी, नहीं पावहि परतिय मनु डीठी। मंगन लाहि न जिन्ह कै नाही, ते नर बर थोरे जग माही। करत बत कही अनुज सन, मन सिय रूप लोभान। मुख सरोज मकरंद छवि, करई मधुप इव पान। कहाँ गए निप किशोर मनु चिंता, जहाँ बिलोक मृग सावक नैनी। जनु तहाँ बरिस कमल सित श्रेणी। लताओट तब सखीन लखाए, श्यामल गौर किशोर सुहाए। देखी रूप लोचन ललचाने, हर्षे जनु निज निधि पहिचाने। छवि देखे, पलकन ही हूँ परिहरिणी में थे। अधिक स्नेह देह भय होरी, शरद शशि जनु चितव चकोरी। जनमग राम ही उरआनी, दीन्हे पलक कपाट सयानी। जब सिय सखीन प्रेम बस जानी, कहीं न सकहि कछु मन सकुचानी। जलद पटल बिलगाई। सखियां सीता जी को गौरी पूजन के लिए पुष्प वाटिका में ले आईं, जहां श्री राम को सीता के प्रथम दर्शन हुए। सीता ने भी श्री राम के श्यामल मनोहारी रूप को देखा
कि तभी दोनों भाई वाटिका में उनकी आंखों से ओझल हो गए। वो चकित होकर चारों ओर देखने लगी कि राजकुमार क्षण भर में ही कहाँ लोप हो गए। उसी समय दोनों भाई लता कुंज में से ऐसे प्रकट हुए जैसे बादलों का आवरण हटाकर चांद निकल आता है। दोनों भाइयों के शरीर की आभा नीले और पीले कमल की सी है। माथे पर तिलक और पसीने की बूंदें शोभा पा रही हैं। कानों में सुंदर आभूषण, टेढ़ी भ्रुकुटी और घूंघर वाले बाल, रत्नारी आंखों और मुस्कान की शोभा मन को सहज ही मोह लेती है। ये मनोहारी दृश्य देखकर सखियां अपने आप को भूल गईं। तभी एक सखी ने सीता जी से ठिठोली की, पार्वती का ध्यान फिर कर लेना, इस समय राजकुमार को ही जी भर कर क्यों नहीं देख लेती। सिर से पैर तक श्री राम का सुंदर रूप देखकर और फिर पिता का प्रण याद करके सीता जी को अवसाद हो आया। शिव जी के धनुष की कठोरता स्मरण कर हृदय में श्री राम की मूर्ति बसाए बिसूरती सीता सखियों समेत पार्वती पूजन को चल पड़ी। पीत जलजाभ शरीरा, मोर पंख सिर सोहत नीके, गुच्छ बीच बीच कुसुम कली के, भाल तिलक श्रम बिंदु सुहाए, श्रवण सुभग भूषण छवि छाए, बिकट भ्रिकुटि कच भूभर वारे, नव सरोज लोचन रत्नारे, चारु चिबुक नासिका कपोला, हास विलास लेत मनु मोला, मुख छवि कहि न जाय मोहि पाहि, जो बिलोकी बहु काम न जाही, पुरमणि माल कंबु कलगीवा, काम कलभ कर भुज बल सीवा, सुमन समेत बाम कर दोना, सांवर कुंवर सखी सुटिलोना। देखी भानुकुल भूषण ही, बिसरा सखिन अपान, एहा धरि धीरजु एक आलिसया, सीता सन बोली गही पानी, गौरी गौरी कर ध्यान करे, भूप किशोर देख गिन ले, सकुच सिय तब नयन उघारे, सन्मुख रघु सिंह निहारे, नख सिख देखी राम के शोभा, तुमिरि पिता पनु मनु अति क्षोभा, एहा कर बस सखिन लकी जब सीता, भयउ गहरू सब कहै सभीता, दुनिया उबहि बेरिया पाए,
पऊ पितु बस जाने। देखन मिस मृग बिहगतरु फिरई बहोरी बहोरी। निरखी निरखी रघुबीर छवि बाढ़ई प्रीति न थोरी। जानी कठिन शिव चाप बिसूरती। चली राखी उर श्यामल मूरति। प्रभु जब जात जानकी जानी। सुख स्नेह शोभागुन खानी। परम प्रेममय मृदुमसिकिनी। चारु चित्त भीति लिखिलीनी। गई भवानी भवन बहोरी। बंदी चरण बोली कर जोरी। जय जय गिरिवर राज किशोरी। जय महेश मुख चंद चकोरी। जय गज बदन षडानन माता। जगत जननी दामिनी दुति गाता। नहीं तब आदि मध्य अवसाना। अमित प्रभाव बेदु नहीं जाना। भव भव विभव पराभवकारिणी। विश्व विमोहनी स्वबस विहारिणी। पति देवता सुति तु प्रथम तव रेख। महिमा अमित न सकहि कही। सहस शारदा शेष। शिवजी का धनुष कठोर है, उसे सुकुमार श्री राम किस प्रकार तोड़ पाएंगे। उधर पिता का अटल प्रण। पुष्प वाटिका में गौरी पूजन को जाती सीता मन ही मन विलाप करने लगी। किंतु भगवान के प्रताप का स्मरण होते ही उनके हृदय में हर्ष का संचार हुआ और वो जगत जननी के पूजन में लीन हो गईं। भक्तों को मुंह मांगा वर देने वाली हे देवी, आपकी सेवा करने से चारों फल अर्थ धर्म काम मोक्ष सभी सुलभ हो जाते हैं। आपके चरणों की पूजा करके देवता मनुष्य और मुनि सभी सुखी हो जाते हैं। गौरी की प्रतिमा मानो सीता जी के विनय और प्रेम के वशीभूत हो गई। गले में झूलती माला खिसक आई और प्रतिमा मुस्कुराती हुई जान पड़ी। लगा कह रही हो, हे सीते, हमारी सच्ची आशीष सुनो। तुम्हारी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। नारद जी का वचन पवित्र और सत्य है। जिसमें तुम्हारा मन अनुरक्त हो गया है वही वर तुम्हें अवश्य मिलेगा।
हसहु सदा पुर सब ही के कीन्हु प्रगटन कारण ते ही अस कहि चरण गए बैदेही विनय प्रेम बस भई भवानी हसी माल मूरति मुस्कानी सादर सिया प्रसाद सिर धरिउ बोली गौरी हर्ष हिया भरिउ सुनु सिया साज आशीष हमारी पूजी मन कामना तुम्हारी नारद भजन सदा सुचि साजा सोबर मिली जाहि मनु राजा अनुजाहि राजु मिली सोबरु सहज सुंदर सावरो करुणा निधान सुजान सीलु सनेहु जानत रावरो एहि भांति गौरी असीस सुनि सिया सहित हिया हर्षियली तुलसी भवानी पूजी पुनि पुनि मुदित मन मंदिर चली मुदित मन मंदिर चली जानी गौरी अनुकूल सियहि हर्ष न जाय कहि मंजुल मंगल मूल बाम अंग फरकन लगे हृदय सराहत सियलो नाई गुर समीप गवने दो भाई राम कहा सब कौशिक पाई सरल स्वभाव छुअत छल नाही सुमन पाई मुनि पूजा कीन्ही पुण्य शीस दुहु भाई दीन्ही फल मनोरथ होहु तुम्हारे राम लखन सुनि भये सुखारे करि भोजन मुनि वर विज्ञानी लगे कहन कछु कथा पुरानी विगत दिवस गुरु आयसु पाई संध्या करन चले दो भाई प्राची दिसि शशि युयउ सुहावा सिया मुख सरिस देखि सुख पावा बहुरी विचारु कीन्ह मन माही सिया बदन समहिम कर नाही जन्मु सिंधु पुनि बंधु विषु दिन मलिन सकलंक सिय मुख समता पाव किमि चंदु बापुरो रंक घटई बढ़ई बिरहिनी दुखदाई ग्रसई राहु
निज संधि पाई। भोग शोक प्रद पंकज द्रोही, अवगुण बहुत चंद्रमा तोही। वैदेही मुखपट तर दीने, कोई दोष बड़ अनुचित कीने। सिय मुख छवि विधु ब्याज बखानी, गुर पही चले निशा बड़ी जानी। करि मुनि चरण सरोज प्रणामा, आयसु पाई कीन विश्रामा। विगत निसार रघुनायक जागे, बंधु बिलोकी कहन हस लागे। उयउ अरुण अवलोकहु ताता, पंकज कोक लोक सुखदाता। बोले लखन जोरी जुग पानी, प्रभु प्रभाव सूचक मृदुबानी। स्वयंवर वाले दिवस की प्रातवेला में राजा जनक ने राजपुरोहित शतानंद को मुनि विश्वामित्र के पास भेजा। मुनि ने दोनों भाइयों राम लक्ष्मण को राजा जनक की विनती कह सुनाई। बोले, यज्ञशाला चलकर सीता का स्वयंवर देखना चाहिए कि ईश्वर किसे ये गौरव प्रदान करते हैं। जिस प्रकार पूर्व में सूर्य का उदय होते ही कुमुदनी सकुचा जाती है और तारागण का प्रकाश फीका होकर लुप्त हो जाता है, उसी प्रकार श्री राम तथा लक्ष्मण के धनुष यज्ञ स्थल पर आते ही जानकी के स्वयंवर में आए राजाओं के मुखमंडल श्रीहीन हो गए। राजाओं के समूह में श्री राम और लक्ष्मण ऐसे शोभायमान हो रहे हैं जैसे आकाश पर तारामंडल के बीच दो पूर्ण चंद्र निकल आए हों। अरुणोदय सकुचे कुमुद, उड़गन ज्योतिमली। जिमि तुम्हार आगमन सुनी, भये नृपति बलहीन। नृप सब नखत करही उजियारी, तारि न सकही चाप तम भारी। कमल कोक मधुकर खगनाना, हर्षे सकल निसाव साना। ऐसे ही प्रभु सब भगत तुम्हारे, होई हहीं टूटे धनुष सुखारे। उयउ भानु बिनु श्रम तमनासा, दुरे नखत जगते जुकता। बंधु बचन सुनी प्रभु मुस्काने, कोई सुचि सहज पुनीत नहाने। नित्य क्रिया करि गुरु पहि आए,
चरण सरोज सुभग सिर नाए। सतानंदु तब जनक बोलाए, कौशिक मुनि पहि तुरत पठाए। जनक विनय तिन्ह आई सुनाई, हर्षे बोली लिए दो भाई। सतानंद पद बंदी प्रभु, बैठे गुर पहि जाई। चलहु तात मुनि कहेउ तब, पठवा जनक बोलाई। सिय स्वयंवर देखिय जाई, ईसु काहि धो देई बड़ाई। लखन कहा जस भाजनु सोई, नाथ कृपा तब जा पर होई। हर्षे मुनि सब सुनी बरबानी, दीन्ही असीस सबहि सुख मानी। पुनि मुनि वृंद समेत कृपाला, देखन चले धनुष मखसाला। रंग भूमि आए दो भाई, हसी सुधी सब पुरवासिन पाई। चले सकल गृह काज विसारी, बाल जुबान जरठ नर नारी। देखी जनक भीर भय भारी, सुचि सेवक सब लिए हकारी। तुरत सकल लोगन पहि जाहू, आसन उचित देहु सब काहू। कही मृदु बचन विनीत तिन्ह, बैठा रे नर नारी। उत्तम मध्यम नीच लघु, निज निज थल अनुहारी। राजकुंवर ते ही अवसर आए, मनहु मनोहर तातन छाए। गुण सागर नागर बर वीरा, सुंदर श्यामल गौर शरीरा। राज समाज विराजत रूरे, उड़गन महु जनु जुग विधु पूरे। जिनके रही भावना जैसी, प्रभु मूरति तिन्ह देखी तैसी। देख ही रूप महारन धीरा, मनहु वीर रसुधरे शरीरा। डरे कुटिल नृप प्रभु ही निहारे,
मनहु भयानक मूर्ति भारी। रहे असुर छल छोनिप देखा, तिन्ह प्रभु प्रगट काल सम देखा। पुरवासिन देखे दो भाई, नरभूषण लोचन सुखदाई। जनक की यज्ञशाला में सीता को वरण करने के लिए आए नृप समुदाय ने श्री राम तथा लक्ष्मण को अपनी अपनी भावनाओं के अनुसार देखा। कुछ को वो वीर रस की प्रतिमूर्ति दिखे, तो कुछ ने उन्हें अपने काल के रूप में देखा। जिनके रही भावना जैसी, प्रभु मूर्ति तिन देखी तैसी। इसी प्रकार स्त्रियां भी हर्षित होकर दोनों भाइयों को अपनी मन भावन छवि में देख रही हैं। उनके लिए मानो स्वयं श्रृंगार रस मानव का अनुपम रूप धारण कर वहां पहुंच गया है। विद्वानों को प्रभु का विराट रूप दिखा और जनक जी के सगे संबंधियों ने उन्हें अपने कुटुंब के रूप में देखा। रानियों को वो अपने बालक प्रतीत हो रहे हैं, तो योगी यति उनमें शांत, शुद्ध, सम और स्वतः प्रकाश परम तत्व के दर्शन कर रहे हैं। भक्तों को अपने आराध्य के दर्शन हुए, किंतु सीता जी जिस भाव से श्री राम को देख रही हैं, उसके सुख और स्नेह का वर्णन करना कठिन है। ना तो वो स्वयं उसे व्यक्त कर सकती हैं, ना ही कवि उसके लिए सक्षम है। नारी बिलो कहीं हर्षिया, निज निज रुचि अनुरूप। जनु सोहत सिंगार धरी, मूर्ति परमारूप। विदूषण प्रभु विराटमय दीसा, बहुमुख कर पगलोचन सीसा। जनक जाति अवलोकहि कैसे, सजन सगे प्रिय लागहि जैसे। सहित विदेह बिलोकहि रानी, शिशु सम प्रीति न जाति बखानी। जोगिन परम तत्वमय भासा, शांत शुद्ध सम सहज प्रकाशा। हरि भगतन देखे दो भ्राता, इष्ट देव इव सब सुखदाता। राम ही चितव भाय जेहि सिया, सो स्नेहु सुख नहीं कथनिया। पुर अनुभवति न कहि सकसो, कवन प्रकार कहि कबि को। एहि विधि रहा जाहि जस भाव, तेहि तस देखेउ कौशल राउ।
कोटिकाम उपमाल घुसो सरद चंद निंदक मुखनी के नीरज नयन भावते जी के चितवनी चारु मार मनोहरनी भावती हृदय जाति नहीं बरनी कल कपोल श्रुति कुंडल लोला चिबुक धर सुंदर मृदु बोला कुमुद बंधु कर निंदक हासा भ्रुकुटी बिकट मनोहर नासा भाल विशाल तिलक झलकाही कच बिलो की अली अवनी लजाही पीत चौतनी सिरनि सुहाई कुसुम कली बीच बीच बनाई रेखे रुचिर तंबु कलगीवा जनु त्रिभुवन सुषमा की सीवा कुंजरमणि कंठा कलित उरनि तुलसी का माल वृषभ कंध के हरिठवनी बल निधि बाहु विशाल कटितु नीर पीत पट बांधे कर सर धनुष वाम बर कांधे पीत यज्ञ उपवीत सुहाए नख सिख मंजु महाछवि छाए देखी लोग सब भय सुखारे एकटक लोचन चलत न तारे हर्षे जनकु देखी दो भाई मुनि पद कमल गहे तब जाई करि बिनती निज कथा सुनाई रंग अवनि सब मुनि दिखाई जहाँ जहाँ जाहि कुंवर बर दो तह तह चकित चितव सबको निज निज रुख राम ही सब देखा कौन जान कछु मरमु बिसेखा भली रचना मुनि नृप सन कहेऊ राजा मुदित माँ सुख लहेऊ राजा जनक की यज्ञशाला जानकी के स्वयंवर के अनुरूप सजाई गई है। शुभ घड़ी जानकर राजा जनक ने सीता को यज्ञ स्थल पर बुला भेजा। सब मंचन ते मंचु एक सुंदर बिसद विशाल मुनि समेत दो
बंधु तहाँ बैठा रे महिपाल। प्रभु ही देखि सब नृप ही हारे, जनु राकेश उदय भय तारे। असी प्रतीति सबके मन माही, राम चाप तो रब सक नाही। बिनु भंजे हूँ भव धनुषु विसारा, मेली ही सिय राम उर्मारा। अस विचारी गवनहु घर भाई, जसु प्रताप बलु तेजु गवाई। बिहसे अपर भूप सुनि वाणी, जे अविवेक अंध अभिमानी। तोरे हूँ धनुषु ब्याहु अवगाहा, बिनु तोरे को कुंवरी बियाहा। एक बार कालऊ किन हो, सियहित समर जितव हम सो। यह सुनि अवर महिप मुस्काने, धर्मशील हरि भगत सयाने। सिय बियाह बिराम, गर्भ दूरी करि नृपन के। जीति कोसक संग्राम, दशरथ के रन बाखुरे। व्यर्थ मरहु जनि गाल बजाई, मन मोदक निकि भूख बुताई। सिख हमारी सुनी परम पुनीता, जगदम्बा जानहु जिय सीता। जगत पिता रघुपति ही विचारी, भरी लोचन छबिले गुनिहारी। सुंदर सुखद सकल गुण राशि, ए दो बंधु शंभु उर्वासी। सुधा समुद्र समीप बिहाई, मृग जलु निरख मरहु कत धाई। करहु जाई जा कहूँ जोई भावा, हम तो आजु जन्म फलु पावा। अस कही भले भूप अनुरागे, रूप अनूप बिलोकन लागे। देख ही सुर नभ चढ़े विमाना, बरसहि सुमन करहि कल गाना। जानि सुअवसरु सिय तब
पठई जनक बोलाई, चतुर सखी सुंदर सकल, सादर चले लवाई। सिय शोभा नहीं जाई बखानी, जगदम्बिका रूप गुण खानी। उपमा सकल मोहि लघु लागी, प्राकृत नारी अंग अनुरागी। सिय बरनियते उपमा देई, कुक भी कहाई अजसु को ले। जो पट तरियति ये समसिया, जग असी जुबती कहा कमनिया। गिरा मुखर तन अरर भवानी, रति अति दुखित अतनुपति जानी। विश्वारुणी बंधु प्रिय जेहि, कहिय रमा सम हिनि वैदेही। जो छवि सुधा पयो निधि होई, परम रूपमय कच्छपु सोई। शोभा रजु मंदरु सिंगारु, मथे पानी पंकज निज मारु। एहि विधि उपजै लक्षि जब, सुंदरता सुख मूल। तदपि सकोच समेत कवि, कहहि सिय समतुल। सुंदर सारी जगत जननी, अतुलित छवि भारी। भूषण सकल सुदेश सुहाए, अंग अंग रचि सखिन बनाए। रंग भूमि जब सिय पगुधारी, देखी रूप मोहे नर नारी। कौन स्टॉप